हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब? देख सकते हैं ये आए हैं अपना खरिहान। और देखिए जितना भी धान था यहाँ पर रखा हुआ सब धान झाड़ दिए हैं और इतना ही धान बचा हुआ है यहाँ पर। और देखिए कितना हरियाली मौसम है अभी, दिखा दे रहे हैं आप लोग को। इसको बता देना चाहते कि इतना धान अभी बचा हुआ है यहाँ पर, अभी सब धान अभी झाड़ देंगे। आज पूरा धान खत्म कर देंगे, खरिहान पूरा एकदम यहाँ सफा हो जाएगा।